हेलो एवरीवन, स्वागत है हैंड टू हार्ट में आप सबका। हल्दी बहुत ही बेनिफिशियल स्पाइस है। ये आपके किचन में तो आप यूज़ करते ही होंगे, लेकिन अगर आपको सर्दी या खांसी है तो ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है। आपके ब्लड को प्योर करता है और कफ को रिड्यूस करता है, और ये डायबिटीज़ पेशेंट के लिए भी बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है। चलिए कुछ रेमेडी देख लेते हैं इससे बनाई हुई। यहाँ पर हम सिंपल मध और हनी से एक मिक्सचर बनाएंगे। एक छोटी चम्मच यानी 1/4 चम्मच मैंने हल्दी पाउडर लिया है और उसमें ऐड किया है हनी यानी मध। मध से अगर आपके गले में खराश हो गई है तो वो भी ठीक हो जाएगा। इसकी स्मूथ पेस्ट बनाने के लिए जितना हनी चाहिए आप ऐड करें। इस तरह की पेस्ट बननी चाहिए। ये आप मॉर्निंग में सोने के बाद उठने के तुरंत ही ले, और रात को सोने के टाइम अगर ज़्यादा खांसी है तो दिन में 3 टाइम लें, या बच्चों को भी दें। अब दूसरी रेमेडी देखते हैं। 1/4 चम्मच ली है हल्दी पाउडर, थोड़ा सा सेंधा नमक चाहिए और थोड़ा सा प्योर घी। नमक सेंधा नमक ही यूज़ करें, ये भी बहुत इफ़ेक्टिव है खांसी में। इसकी भी स्मूथ पेस्ट बनानी है। ये आप बच्चों को भी दे सकते हो, बड़ों को भी दे सकते हो। इस तरह की पेस्ट बननी चाहिए, और ये आप बच्चों को चटा दे या फिर बड़ों को जिसको खांसी है उसको दे। ये सब रेमेडी यूज़ करने के बाद पानी तुरंत यूज़ ना करें, करीब 10-15 मिनट ऐसे ही चला ले। अभी तीसरी रेमेडी देखते हैं। गुड़ लिया है यहाँ पर मैंने, करीब 2 से 3 चम्मच है। उसमें पहले हम 1 चम्मच घी ऐड करेंगे और इसको स्मूथ बनाएंगे इस तरह से मसल कर। गुड़ को मैंने कद्दू क्रश कर लिया है। इस तरह का स्मूथ हो जाए गुड़ तो उसमें ऐड करेंगे हम हल्दी पाउडर। 2 चम्मच हल्दी पाउडर ली है मैंने। और ये है ड्राई जिंजर पाउडर यानी सौंठ पाउडर। ये भी कफ में बहुत ही इफ़ेक्टिव है। अगर बच्चों के लिए बना रहे हो तो ये 1 चम्मच काफ़ी है। बड़ों के लिए बना रहे हो तो 2 चम्मच ऐड कर सकते हो। इस तरह से मसल कर इसको भी स्मूथ बनाए। ज़रूर लगे तो थोड़ा सा और घी ऐड करें। इसका टेक्सचर स्मूथ चाहिए हमें। अच्छे से मसले ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। ये बच्चों को बहुत अच्छा लगेगा। ये एक समझो चॉकलेट जैसा बन जाएगा। ये सॉफ्ट हो चुका है। इसके छोटे छोटे बॉल बना लेते हैं हम। इस तरह से ये एक बॉल सुबह और शाम आप बच्चों को दें या जिसको खांसी हो। अगर ज़्यादा खांसी है तो ये 3 टाइम ले सकते हो। इससे कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होती है। तो ये ना इजी। अभी चौथी और लास्ट रेमेडी देखते हैं। हल्दी वाला दूध, सेंधा नमक लिया है, थोड़ी सी हल्दी और थोड़ी सी अजवाइन, सभी 1/4 स्पून ली है मैंने, और साथ में ये 1 कप दूध। ये मैंने मिट्टी का एक बर्तन लिया है। ये बहुत ही इफ़ेक्टिव होता है इसमें बनाया हुआ दूध। ये काली मिट्टी का बर्तन है। अगर चाहो तो लाल मिट्टी का, आपके पास जो अवेलेबल हो आप लें। सबसे पहले इसको हम गैस पर रखकर गरम करेंगे। जब ये गरम हो जाए तो इसमें ऐड करेंगे अजवाइन। अजवाइन जब फूटने लगे, ये अच्छे से गरम हो जाए, देख सकते हो आप, इसका कलर भी चेंज हो रहा है, तो इसमें ऐड कर देंगे हम दूध। और साथ में हल्दी पाउडर और पिंच सेंधा नमक, बिल्कुल थोड़ा सा चाहिए।
जब तक ये उबल ना जाए इसको गर्म करेंगे। देख सकते हो ये उबल रहा है। ये रेडी है पीने के लिए। इसको गरम गरम दे अजवाइन के साथ ही, अजवाइन को निकालें नहीं, इससे ही ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है। गरम गरम दूध सुबह शाम आप जब इच्छा हो पी सकते हो, खास करके रात को सोने के टाइम अगर पीते हो तो ये ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। तो ये हुई 4 रेमेडी जो मैंने यहाँ पर शेयर की है। कैसी लगी आपको कमेंट में ज़रूर बताएं, और ऐसी ही कुछ वीडियो के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।